नबी पाक अलैहिस्सलाम फरमाते हैं, जब अल्लाह ताला किसी बंदे से मोहब्बत करता है तो हजरत जिब्रील अमीन अलैहिस्सलाम को बुलाता है और बुला करके फरमाता है, जिब्रील मैं फला आदमी से मोहब्बत करता हूँ, आसमान ने दुनिया पे ऐलान कर दो कि सारे लोग उससे मोहब्बत करें। और फिर फरमाते हैं कि ए जिब्रील अमीन अलैहिस्सलाम आप दुनिया में लोगों के दिलों में ये बात डाल दें कि अल्लाह फला आदमी से प्यार करता है, लिहाजा सारे उससे मोहब्बत करें। सालिहीन का प्यार दीन का बहुत बड़ा हुस्न है।